दोस्तों नमस्कार। आइए जानें खांसी के घरेलू उपचार। सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम जैसी कुछ बीमारियां होती हैं जो किसी को भी किसी भी समय हो सकती है। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से कोई काम नहीं कर सकते हैं। खांसी बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीज़ से एलर्जी कारण हो सकती है। खांसी होने पर तकलीफ भी ज़्यादा होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ आसान से उपाय के बारे में बताते हैं। सोंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो दिन में 3-4 बार करें, तुरंत फायदा होगा। यह पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। तुलसी पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 नग काला मुनक्का, 6 ग्राम गेहूं का आटा का चोकर, 6 ग्राम मुलहटी, 3 ग्राम बनफसा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबालें। 1/2 रहने पर ठंडा कर छान लें, फिर गर्म करके बतासे डालकर रात सोते समय गरम गरम पी जाएं और चादर ओढ़कर सो जाएं तथा हवा से बचें। किसी भी खुश्क खांसी को ठीक हो जाएगी। काली मिर्च, हरडे का चूर्ण तथा पिपली का काढ़ा बना कर दिन में 2 बार लेने से खांसी जल्दी दूर होती है। 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी ही दूर होती है। 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी ही दूर हो जाती है। धन्यवाद।